साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे टिक्सिलिक न्यू चिल्ड्रन कफ सिरप। साथियों टिक्सिलिक कफ सिरप बहुत बड़ी इसकी वैरायटी है, बहुत तरह के कफ सिरप कंपनी बनाती है। अबाउट हेल्थ केयर बहुत बेस्ट कंपनी है, उसका ये प्रोडक्ट है। साथियों टिक्सिलिक टोडलर सिरप बच्चों के लिए बनाती है। साथ ही साथ टिक्सिलिक चेस्ट कफ सिरप जिसके अंदर प्रोमेथाजीन मिला होता है। साथ ही साथ टिक्सिलिक ब्लैक करेंट कफ सिरप और बहुत तरह की जो है। अभी जो हम साथियों डिस्कस करेंगे टिक्सिलिक न्यू सिरप के बारे में हम डिस्कस करेंगे। साथियों सबसे पहले जानेंगे टिक्सिलिक न्यू चिल्ड्रन कफ सिरप है क्या, डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे, बेस्ट कंपोजिशन के बारे में जानेंगे और हाउ टू वर्क, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करेंगे कि शरीर में बच्चों के वर्क कैसे करती है। कंट्रा इंडिकेशन की बात करेंगे, वार्निंग एंड कॉशन की बात करेंगे, साइड इफेक्ट की बात करेंगे, ड्रग इंट्रैक्शन एंड डोजेस की बात करेंगे। साथियों टिक्सिलिक न्यू चिल्ड्रन कफ सिरप कंटेन्स 2 एक्टिव मेडिसिन्स। साथियों 2 एक्टिव मेडिसिन जो इसमें है आगे कंपोजिशन में बताएंगे। अदरवाइज डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन 5 mg मिला है एंड क्लोरफेनामाइन मैलिएट 2 mg इसमें मिला है। और ये क्या करते हैं, दीज वर्क्स टुगेदर इफेक्टिवली ट्रीट ड्राई कफ। ड्राई कफ क्या होता है साथियों, कफ विद थ्रोट म्यूकस, मतलब थ्रोट में जो है क्या होता है, म्यूकस जम जाता है, फेफड़े में म्यूकस जो जम जाता है, कहने का मतलब है सूखी खांसी होती है या मिक्स खांसी होती है। ऐसे केस में इस कफ सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। दैट में अगर चिल्ड्रन ड्यू टू एलर्जिक कंडीशन, जैसे कि क्या होता है कि मौसम चेंज होता है, सर्दी जुकाम हो जाता है, कॉमन कोल्ड हो जाता है, हे फीवर हो जाता है और उसमें क्या होता है कि बाद में खांसी का रूप ले लेता है। तो मतलब ऐसे केस में डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हैं। एंड इट आल्सो हेल्प्स टू रिलीव सिम्टम्स लाइक रनिंग नोज। साथियों क्या होता है कि सर्दी बहुत लग जाती है, नाक बहती रहती है, छींकते बहुत ज़्यादा हैं, स्टिफी नोज हो जाता है, स्नीजिंग हो जाता है और आँखों में बहुत पानी आता है। तो ऐसे केस में इस सिरप का इस्तेमाल करेंगे, बच्चे तुरंत ठीक हो जाते हैं। जैसे मौसम चेंज होता है, बच्चों को फीवर आ जाता है और जुकाम हो जाता है, ऐसे केस में टिक्सिलिक सिरप का इस्तेमाल करेंगे, एंटी एलर्जिक है, तुरंत जो है ठीक हो जाएंगे। साथियों ये तो डिस्क्रिप्शन की बात हो गई। यूजेस की अगर हम बात करेंगे और बेनिफिट की बात करेंगे तो कफ विद म्यूकस अगर है तो उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ कॉमन कोल्ड एसोसिएटेड विद फीवर, जैसे जुकाम है और बुखार आ रहा है तो सपोर्टिव मेडिसिन के साथ जैसे बच्चे को पैरासीटामोल दे दें, साथ में टिक्सिलिक सिरप अगर देंगे तो जैसे उसकी स्टफी नोज है और बंद नाक है तुरंत खुल जाएगा, रनिंग नोज है, नाक बह रही है तुरंत बंद हो जाएगा, छींक आ रही है तुरंत बंद हो जाएगा। अब गले में इरिटेशन है, कहने का मतलब है थ्रोट इरिटेशन है, गले में खुजली है, इचिंग है, तुरंत कंजेशन है, सीना जकड़ा हुआ है सर्दी से, और एलर्जिक राइनाइटिस है, जैसे सांस लेने में बहुत दिक्कत है, सोते वक्त सांस नहीं ले पा रहा है, ऐसे केस में टिक्सिलिक सिरप इस्तेमाल करेंगे तुरंत ठीक हो जाएगा। खांसी बहुत आ रही है और क्या होता है कि मतलब सोते वक्त खांसी आ रही, तो ऐसे केस में टिक्सिलिक न्यू चिल्ड्रन कफ सिरप देंगे तुरंत ठीक हो जाएगा। साथ ही साथ ब्रांको स्पास्म है, उसमें भी इसका बहुत अच्छा रिस्पांस है। और भी साथियों बहुत यूजेस हैं। साथ ही साथ ये वर्क कैसे करती है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करेंगे साथियों, तो इसमें जो है एक तो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन मिला है और क्लोरफेनामाइन मैलिएट मिला है। साथियों जो क्लोरफेनामाइन मैलिएट मिला है एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है विच ब्लॉक दी सर्टेन केमिकल मैसेंजर्स, और ये क्या करती है, हिस्टामाइन टू रिलीव सिम्टम्स। जो हिस्टामाइन है सिक्रीट होता है उसको जो ब्लॉक करती है वो क्या करता है, रिलीव दी सिम्टम्स एसोसिएटेड विद एलर्जिक राइनाइटिस है उसको ठीक करता है, स्टिफी नोज होती है वो बंद हो जाता है, रनिंग नोज होती है वो बंद हो जाती है, छींक बहुत आती है और आंखों से पानी गिरता है, वो सभी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। साथ ही साथ इसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन मिला है, ये क्या होता है, कफ सुप्रेसेंट है। सुप्रेसेंट मतलब होता है कि खांसी को एकदम दबा देता है। ये कैसे वर्क करता है, वर्क बाय रिड्यूसिंग दी सेंट्रल एक्टिविटी इन द ब्रेन, और ब्रेन में एक नर्व को जाके डिप्रेस कर देता है और वहाँ से क्या होता है कि मतलब खांसी जो है आना बंद हो जाता है और खांसी में आराम मिल जाता है। तो इस तरह से साथियों ये वर्क करती है। साथियों कंट्रा इंडिकेशन और कासन की बात करेंगे तो हाइपर सेंसिटिव एनी इंग्रेडिएंट। साथियों अगर आपने पहले इसको इस्तेमाल किया है और ये जो है क्या कहते हैं किसी तरह से सूट नहीं कर रहा है, एलर्जिक है पर्सन,
तो उसमें इसको नहीं इस्तेमाल करना है। हाइपर सेंसिटिव इसके इंग्रेडिएंट्स है। साथ ही साथ बहुत ही क्रॉनिक अस्थमा है, कहने का मतलब है एक्यूट अस्थमा है, या फिर जो है ब्रोंकाइटिस बहुत ज़्यादा हो गई तो डॉक्टर की सलाह से ही देना है जो है इस तरह। और पेप्टिक अल्सर अगर है तो ऐसे केस में इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना है। साथियों, वार्निंग एंड कासन की बात करेंगे, प्रिकॉशन कह सकते हैं बात करेंगे, तो अगर किसी का सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिप्रेशन की प्रॉब्लम है तो ऐसे केस में सिरप का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। छोटे बच्चों में किसी को यूरिनरी या बड़ों में यूरिनरी रिटेंशन की प्रॉब्लम है उसमें नहीं देंगे, और प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स जो है इसको नहीं लेंगे। साथियों, साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो जब भी इसको बच्चों को या बड़ों को देते हैं कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट है, जैसे पेट अपसेट हो जाता है और गड़बड़ हो जाता है, साथ ही साथ डायरिया हो जाती है, चक्कर ऐसा लाने लगता है और मुंह सूखने लगता है, और स्किन एलर्जी हो जाती है जैसे प्लूराइटिस हो जाती है, या मुंह पे, आँख पे या जो है होठों पे सूजन आ जाती है, तो एक तरह की साइड इफेक्ट हैं, ये क्षणिक साइड इफेक्ट हैं। अदरवाइज किसी तरह का सीवियर साइड इफेक्ट होता है तो तुरंत इसका उपयोग बंद कर दें और डॉक्टर से मिलें। साथियों, डोजेस की अगर हम बात करेंगे तो डोज जो है डॉक्टर डिसाइड करते हैं, पीडियाट्रिशियन या डॉक्टर की सलाह से। अदरवाइज अगर 3 साल तक का बच्चा है तो उसको 2.5 ml सुबह, 2.5 ml शाम को जो है इस सिरप को देंगे और बच्चा एकदम ठीक हो जाएगा। साथियों, ड्रग इंटरेक्शन की बात करेंगे तो जब भी डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास जाते हैं और अगर किसी को दिखाते हैं मरीज की कोई दवा चलती है या कोई बीमारी है तुरंत बताएं, क्योंकि बहुत सी दवाइयों के साथ बहुत दवाइयों का इंटरेक्शन होता है। जैसे डॉक्सीसाइक्लिन एंटीबायोटिक दे रहे हैं या एरिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक दे रहे हैं या टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक दे रहे हैं या जेंटामाइसिन दे रहे हैं या सिफुरोजाइम दे रहे हैं, तो ऐसे केस में इसका इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि इंटरेक्शन होने के चांस है। साथियों, इस सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाती है, बशर्ते ध्यान रखना है इसकी रेंज बहुत बड़ी है, बहुत तरह की वेराइटी आती हैं, बहुत तरह के प्रकार होते हैं। तो टिक्सिलिक न्यू सिरप के नाम से आप मानिए, टिक्सिलिक न्यू कफ सिरप, तो आपको जो है उसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन और क्लोरफिनामाइड माइलिएट का कंपोजिशन मिलेगा। साथियों, 93 रुपीज़ इसकी 60 ml की सिरप है, 93 रुपये इसकी MRP है। अबाउट हेल्थ केयर का प्रोडक्ट है, सभी दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। तो इसी के साथ विराम देंगे। साथियों, किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथियों, नमस्कार।